तो हेलो गाइस, नॉइस रिड्यूस करने के लिए आए हो भाई। आपको कंफर्म भाई मैं नॉइस रिड्यूस करना सिखा दूंगा भाई। चैनल पे पहले तो नए हो आप तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और बेल आइकन नोटिफिकेशन ऑल पे सेट कर लो गाइस कि आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलो गाइस, हम अब आपको काम की बातें बता दें, नो बकवास। तो करना है न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक। अब भाई क्लिक करते हैं, यहाँ पे ऐसे एक वीडियो सेलेक्ट कर लिया है मैंने। सेलेक्ट करने के बाद अब हमने ऐड कर देते हैं इसे, मतलब ऐड कर लेने के बाद भाई ऐड ऑडियो दिख रहा होगा तो इसे क्लिक करना है और सुनिए वॉइस। तो जैसा कि गाइस अभी आपने वॉइस सुना, तो वॉइस में घर घर की आवाज़ आ रही है भाई, अजीब अजीब तरीके की। तो उसे बंद करना सीखना पड़ेगा। तो इधर स्क्रॉल करना है आपको, इधर थोड़ा और करना है, थोड़ा और। तो भाई यहाँ पे आप देखिए, मतलब थोड़ा और करते रहना है। तो गाइस अब देखिए यहाँ पे भाई देखिए रिड्यूस नॉइस, देखो यहाँ पे रिड्यूस नॉइस लिख रहा है। तो सिंपली इस पर क्लिक कर देना है तुम्हें, ठीक है गाइस। सिंपली इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ, देखो क्लिक कर दिया। अब यहाँ पे से देखो आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा, तो इसे ऑन कर देना है तो आपका रिड्यूस नॉइस हो जाएगा। और आप सुनिए वॉइस भाई कैसा है। तो गाइस वॉइस सुनने के बाद आपको भाई कंफर्म पता लग गया होगा कि रिड्यूस नॉइस हमारा हो चुका है। तो भाई जैसे जैसे मैंने बताया है वैसे वैसे आपको वर्क करना पड़ेगा। जैसे मैंने मतलब बटन वगैरह दबाया है वैसे आपको दबाना पड़ेगा, जब भी आप में वर्क करेगा। और आप में इनमें देखिए फ़िल्टर वगैरह का भी बहुत ऑप्शन है, तो हम फ़िल्टर भी लगा सकते हैं यहाँ पे मूवीज़ वगैरह के। तो मतलब बहुत तगड़े तगड़े फ़िल्टर हैं। देखा, हम मतलब सेलेक्ट करते हैं इधर से कौन सा फ़िल्टर लगाए हम। तो इस पर क्लिक किया भाई, अच्छा नहीं लग रहा है। इस पर क्लिक किया, अच्छा नहीं लग रहा भाई। कोई सा अच्छा नहीं लग रहा तो अच्छा वाला हम करेंगे भाई। तो हम सिंपली इधर वाले क्लिक करते हैं। तो ये वाला थोड़ा अच्छा लग रहा है, इसे फुल कर देते हैं। और भाई वीडियो को अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन नोटिफिकेशन ऑल पे कर देना कि आने वाली वीडियो आप तक पहुंच जाए। गाइस वीडियो बन के तैयार हो चुकी है। अब आप सुनोगे तो बिल्कुल मतलब नॉइस रिड्यूस है, कोई दिक्कत वाली बात